पे है भैया दिल्ली का हाल। देखते दिल्ली की बारिश। दुकानों में पानी जा चुकी है, पूरा पानी पानी हो चुका है। बस आधे घंटे की बारिश है। ये है हमारा दिल्ली। 2-3 बार वो देखिए क्या चल रहा है। देखो फिलो सारे जगह पानी पानी है, बस पानी पानी है। आधे घंटे की बारिश में ये हाल है दिल्ली का। ये है रेखा गुप्ता की सरकार, बीजेपी कोल इंजन की सरकार। ये देखिए देखिए सारे दुकान में पानी भर चुका है। ये देखिए दिल्ली दूर कीजिए। देखो सारी दुकानें भर चुकी है पानी से। फुल पानी भरा हुआ है। फुल गली भी भर चुका है।